हरे जंगल में एक तोता और एक कबूतर रहते थे। एक दिन तोते ने जमीन में खीरे का पौधा लगाया और कबूतर ने मुरई का पौधा लगाया। दोनों ने मेहनत से अपने अपने पौधों की देखभाल की। कुछ दिनों बाद खीरा और मुरई तैयार हो गए। तोते ने जब खीरा खाया तो उसमें से चमकता हुआ सोना निकल आया। कबूतर ने जब मुरई खाई तो उसमें से एक छोटा पीला पिलुआ निकल आया। तोता खुशी से बोला, मेहनत का फल हमेशा खास होता है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो।